बैंक से अगर पैसे की निकासी कर रहे हैं तो हो जाएं सावधान। बेनीपट्टी अनुमंडल में इन दिनों कागज का बंडल जो बिल्कुल पैसे की तरह प्रतीत होता है, वो रद्दी थमाकर पैसे ठगने का गिरोह सक्रिय हो गया है। अधिकतर गिरोह के सदस्य बैंक के आसपास एक्टिव होते हैं। दरअसल गुरुवार को गैंग के द्वारा जहां साहरघाट में एक महिला के साथ ठगी की, वहीं बेनीपट्टी में गैंग के द्वारा 2 लोगों को झांसा देकर रुपए गायब किया गया है। दोनों जगहों पर कागज का बंडल ही थमाया गया है, जिससे स्पष्ट हो रहा है कि एक ही गैंग के द्वारा लगातार ठगी की घटनाएं की जा रही है। बेनीपट्टी के बेहटा के मोहम्मद आबिद गुरुवार की सुबह आसपास बैंक से 50,000 की निकासी की। इसी दौरान फॉर्म भरने के नाम पर 2 युवक उसके पीछे पीछे बाहर आया और रुपए से भरे बैग को झपट्टा मारकर भाग गया। आबिद ने हल्ला किया तो कागज का बंडल फेंक दिया। दूसरी घटना इसी थाना के कचरा गांव के पुरनी देवी के साथ हुई है। बनकट्टा स्थित बैंक से पैसे की निकासी की और पैदल विवाह भवन तक गई, जहां 2 युवक उसे झांसा देने में लग गए। युवकों ने कहा कि उसके पास चोरी के 2.5 लाख हैं, लेकिन खाता बंद होने के कारण जमा नहीं कर पा रहे हैं। दोनों युवकों ने महिला को लालच का ऐसा घुट्टी पिलाया कि महिला बैंक से निकासी के 49,000 रुपये युवकों को दे दिया। कुछ ही क्षणों बाद जब महिला को उस बंडल खोली तो ठगी का एहसास हो गया। उधर जानकारी मिलते ही बेनीपट्टी थाना दोनों मामलों के जांच में जुट गई है। क्या नाम हुआ आपका? मोहम्मद आबिद। घर? गया। क्या हुआ है, कहाँ गए थे? बैंक गया था। कौन बैंक? Bank of India. Mankatta. Bankatta. क्या हुआ था? पैसा निकालने गए थे। हाँ। फॉर्म उसी लड़का से भरवाए हैं। हाँ। पैसा निकाल के बाहर आए हैं। हाँ। तो आए हैं चौक पर टेम्पू पकड़ने के लिए, तो वो मेरा पैसा छीन के भागा है। हल्ला किए हैं तो ये पैसा फेंक कर क्या क्या धरा दिया है? हालांकि ये तो ये पता नहीं क्या कागज़ का टुकड़ा है। अच्छा, तो फिर थाना बैंक गए या फिर थाना को इन्फॉर्म किए हैं? थाना को तो आए थे कहने के लिए। हाँ, क्या बोला गया? बोल रहा है बाहर बैठिए। अच्छा, कितना रुपया? 50,000। 50,000 रुपया अपने खाते से निकाले हाँ, हुए अपने थे? खाते से। क्या नाम बोले? ऑफ इंडिया कथी लए आयल छलियै, की भेलै? हम पाइ छोड़बायल। अच्छा, कते? 49। अच्छा, भेलै की अहाँ संगे? हम पाइ निकालि पाइ निकालि कऽ बुझलखिन। हाँ। पाइ निकालि कऽ हम निकललियै तऽ रोड पर एलियै तऽ कहलकै हम गोरखपुर से आयल छियै। हम्म। से तऽ एकटा आरो एगो आरो लड़का छलियै तऽ कहलकै से आउ, तऽ कहलकै चाची एम्हर आउ। तऽ चाची गोरखपुर से आयल छै तऽ एहिमे से अहूँके 10,000 दऽ देत आ एतऽ से चलू, ओकरा लऽ चलू। तऽ कहलकै खातामे धऽ देत। तऽ कहलकै चाची अहाँ अपना खातामे धऽ लू। हम कहलियै नहि, हमरा खाता उता नहि, हम पढ़ल लिखल नहि छी, हम मूर्ख छी। बुझलखिन से हम मूर्ख छी, हम नहि धरब। तऽ नहि लऽ ले ने। तब हमरा लऽ जाइते लऽ जाइते उहे लऽ गेलै। तऽ हम कहलियै हमर घर एना रहतै, अहाँ चलू घरे पर। तऽ घर पर हुनका नहि गेलै। कहलकै नहि, घर पर जायब तऽ लोक सब अथी। हम कहलियै कोइ नहि किछु करत, अहाँ चलू घर पर। घर पर नहि गेलियै। हिनका बियाह भवन लग जाकऽ आ हिनका टेम्पू ही भैया 2 गो 3 गो ठाल ओहिमे टेम्पूके आगाँमे पाइ हमरा कहलकै ई धरू, आंटी झोरा लायल छै। हम कहलियै हँ, झोरा तऽ लायल छी। तऽ झोरामे धऽ देलकै। एहिमे सँ 10,000 रुपया ओकरा निकालि कऽ दऽ देलकै आ 10,000 हिनका हमरा कहलकै एहिमे सँ से ई 50,000 दऽ दियौ। हम कहलियै नहि, हम एहिमे सँ 50,000 नहि देबै, अहाँ अपनामे सँ 50,000 दियौ। तब हमरा ओहिमे सँ अपन 10,000 देब तऽ देब आ नहि देब तऽ कोनो बात नहि। तऽ नहि, से अहाँ ई 50,000 दऽ देब, एहिमे सँ खोलि कऽ हम अहाँके दै छी, पैसा लऽ कऽ अहाँ एहिमे रहू आ हम ये सब बुझलखिन से गाड़ी जे एकरा गाड़ी पकड़ा दै छी, चलि जेतै तऽ एहिमे सँ अहूँके पाइ दऽ देब आ हमहूँ लऽ लेब। बात असली भेलै। तऽ ओहि हमरा गाँवके दोकानवला हइ तऽ हम कनी काल ओहिसँ हम कहलियै हे ओहि दोकानवला पर जाइ छी। ओहि दोकानवला लग बैठलियै आ जब कनी काल बैठलियै मुलायम दोकानपर आ कहलियै बहिए से एना एना बात हम खोलै छी तऽ ओहिमे काज की हइ एकरा कहि कऽ तखन तऽ कहलकै जाउ जाउ अहाँ बैंक। तऽ फेर थानाके केना सूचना देलियै? 10 बजे तऽ अयलियै नहि तऽ ओहि दोकानमे छलै खाता भरेने, बुझलखिन। तब ओहि हुनका कहलियै यऽ तब वएह सब एक लड़का कहलखिन से थाना जाब। हम हुनके कहलियै दोकानवलाके चलू बौआ। तऽ कहलकै हम नहि जायब, से हम हुनका फोन कऽ दै छी। तब फोन केलखिन तब कहलखिन 10 बजे। यानी कुल मिला के लोभ देखा कऽ अहाँ से 49,000 रुपया लऽ हाँ। लेलक? हाँ।